नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सूरज और आप देख रहे हैं गुड टेक। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक नया ट्रिक के बारे में। दोस्तों पावर बटन हम सभी के मोबाइल में आज कॉमन हो गया है। पावर बटन में सिर्फ हम एक ही काम करना जानते हो, पावर अनलॉक और लॉक करना, ठीक है। तो दोस्तों हम कुछ काम नहीं जानते जो पावर बटन में होता है। दोस्तों आज हम बताएंगे क्या क्या काम होता है पावर बटन में। दोस्तों तो चलिए आज हम देखते हैं पावर बटन में क्या क्या काम होता है। दोस्तों इस वीडियो का जो ऐप का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा, वहीं से आप डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नया हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और साइड में जो बेल आइकन है उसे भी दबा देना, क्योंकि दोस्तों मैं इस तरह की वीडियो और लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लेकर अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आप नया हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना।